हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का साउंड कम हो चुका है और आपके यहाँ के फ़ोन की स्पीकर होता है, आपके पास जो फ़ोन में स्पीकर दिया रहता है, उससे अगर थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है तो आप इस पूरी वीडियो की मदद से आसानी से अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा पाइएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर इस फ़ोन में फॉल्ट नहीं रहता है आपके मोबाइल में। आपको हम एक ट्रिक बताएंगे जिसके ज़रिए आपके फ़ोन का साउंड बिल्कुल पहले ऐसा हो जाएगा। तो उसके लिए फिर सबसे पहले क्या करते हैं, हम अपने फ़ोन के साउंड को यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हम यूट्यूब को खोल लेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक सॉन्ग को हम बजाएंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर सुन सकते हैं कि मेरे फ़ोन का यहाँ पर फुल साउंड कुछ इस तरह से है। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देख लिया कि मेरे फ़ोन में जो पहले ऐसा साउंड था वो यहाँ पर अब ख़त्म हो चुका है और यहाँ पे थोड़ा कम आवाज़ दे रहा है। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन का साउंड को बढ़ाना है, यहाँ पे हम अपने फ़ोन का भी साउंड को बढ़ाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले क्या करते हैं, उस एप्लीकेशन को हम यहाँ से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर सर्च करना है फ्लो इक्वलाइजर। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का नाम। आप यहाँ पर देखोगे तो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस एप्लीकेशन को यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ से हम डाउनलोड कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स इसको क्या करेंगे, हम ओपन कर लेते हैं और इसका सेटिंग वेटिंग आपको हम बता देते हैं बढ़िया से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे डाउनलोड हो गया। उसके बाद क्या करेंगे, इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यूट्यूब को यहाँ पर ओपन कर लेना है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ से हम यूट्यूब को ओपन कर लिए। उसके बाद क्या करेंगे, इसको हम बजा देंगे। चलिए इसको हम बजा दिए, इसको साइड में हम कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम इसको साउंड में कर दिए। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इसके साउंड को आपको बढ़ाना है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लाउडनेस पे क्लिक करना है। ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद इसको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर गेन करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ से हम गेन करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे साउंड कितना बढ़ रहा है, देख सकते हैं फ्रेंड्स। हम यहाँ पे कम करेंगे तो यहाँ पे साउंड मेरे मोबाइल का फुल ये है, लेकिन हम जैसे ही इसको गेन करते हैं तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कितना बढ़ चुका है। तो फ्रेंड्स आपने यहाँ पर देखा कि मैंने यहाँ पे गेन कर रहा था तो कितना ज़्यादा ये लाउडनेस में जा रहा था। तो यही ट्रिक है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे इसको गेन करके आपके फ़ोन के जो स्पीकर होता है उसके अनुसार आप यहाँ पे गेन कर लीजिएगा। और आप जब भी अपने फ़ोन में किसी भी सॉन्ग को सुनिएगा तो आपको यहाँ पर आपके फ़ोन का जो आवाज़ होता है वो क्लियर से आने लगेगा पहले के जैसा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मिलेंगे फ्रेंड्स अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।